अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज 5 मई बरोज़ इतवार, टाइम हो चुका है 12:27 और 129। अब थल एक्सप्रेस ने बखर से डिपार्चर कर लिया, जिसको लीड कर रहा है HP U20 80 68 और 4 मोटर 6 नॉचेस पे मुश्तमिल पावर। लाइट्स विजिबल हो चुकी हैं गाड़ी की। ये कुंदिया से पिंडी साइड पे वर्क करता है, या तो फिर अक्सर कुंदिया से माड़ी इंडस वर्क करता है अक्सर, लेकिन कभी कभार ये 130 के साथ आ जाता है कुंदिया से मुल्तान। और कल इसका ट्रिप था कुंदिया से मुल्तान तक के लिए। आज मुल्तान से कुंदिया के लिए जा रहा है ये अपने होम शेड। और गाड़ी काफ़ी स्पीड में है। 4 मोटर 6 नॉचेस पे मुश्तमिल है पावर। जो कुंदिया से पिंडी साइड वर्क करती हैं पावर, उनके मोटर और क्या नाम है, मोटर और टोटल नॉचेस पूरे होते हैं। शायद कोई ड्राइवर साहब 1-2 विसल बजा दें। नाच तो लगाया हुआ ड्राइवर साहब ने, नाचअप किया है। तो व्यूअर्स 10-25 के रेट पे मुश्तमिल थी गाड़ी पूरी।